सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द माय चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। और गाइस मैंने ना कुछ दिन हो गया मतलब वीडियो वगैरह कुछ पोस्ट नहीं किया, तो सोचा आज वीडियो पोस्ट कर दूं। तो गाइस मैं ना मशीन चलाने आया था और अभी मैं बेंगलोर सिटी में हूँ, मशीन चलाता हूँ। ठीक है, ये रहा मेरा चेयर और बाजू में 2 लीवर पड़ा हुआ है, एक स्विंग का है और एक होस्टिंग का है। मतलब वो जो स्विंग का है उसमें 2 फंक्शन है और इसमें होस्टिंग में है सिंगल फंक्शन है। मतलब ओनली हाइट और डाउन उसको मतलब सिंगल है बोलते हैं। ठीक है, तो गाइस वो देख सकते हैं होकी डोकी, मतलब सॉरी ग्रीन कलर का लाइट जल रहा होगा, वो चार्ज में डाले हुए होकी डोकी उधर है। और देख रहे हैं अभी नाइट का टाइम है, कंक्रीट कर रहे थे, कंक्रीट खत्म हो गया और मैं क्रेन अभी क्या बोलेंगे स्टॉप करके रखा हूँ। और देख रहे हैं नीचे में कैसे है सीन। गाइस बारिश कर रहा था तो मैं शू अंदर में रख दिया। ठीक है, देख रहे हैं काफी मस्त लगता है गाइस, नाइट व्यू भी काफी मस्त लगता है। देखिए बाजू में दिख रहा होगा, काफी मस्त नज़ारा आता है। आगे में भी देख सकते हैं कितना मस्त नज़ारा आता है गाइस। और इधर विंडो है, ठीक है, मतलब कुछ भी चीज़ ऐसा है देखने के लिए। साइड विंडो सॉरी विनर बोलने वाले थे, विंडो है। ठीक है, तो गाइस मैं ना अभी लाइट जलाया नहीं हूँ, बाजू में मेरा फैन रखा हुआ है, आपको नहीं दिख रहा होगा तो मैं दिखा देता हूँ लाइट ऑन करके। ये रहा 2 स्विच, एक फैन का है और एक लाइटिंग का है। तो ये रहा लाइटिंग का, काफ़ी अच्छा लगता है गाइस, देख सकते हैं। देखिए ये रखा हुआ इधर ग्रीस गन और एनेमोमीटर है, ये भोसड़ी के ख़राब हो गया है गाइस। काफ़ी तेज़ हवा चल रहा है गाइस, काफ़ी तेज़ हवा चल रहा है। अभी आपको दिखा दे रहा हूँ इधर डोर क्लोज मतलब ओपन करके, शायद हवा का वो आवाज़ होता है ना, वो आवाज़ सुनिए। दरवाज़ा जो है ना ऑटोमेटिक क्लोज हो जाना खोज रहा है, इतना तेज़ हवा चल रहा है गाइस। बैकग्राउंड में देख सकते हैं कितना मस्त लगता है गाइस। क्वालिटी अगर रहता तो और अच्छा रहता, सबसे बेस्ट रहता गाइस, देख रहे हैं। और ये काफ़ी हाइट पे है। तो गाइस जैसे नॉर्मली जो इंसान है ना मतलब कभी भी हाइट पे चढ़ा नहीं है, जिसका सिर चकराता है, तो गाइस मैं उसको बता दूं कि भाई प्लीज़ मत चढ़ना यार, है कि वो बहुत रिक्स का है गाइस, बहुत रिक्स है। ठीक है, तो अब मैं कुर्सी से उतर के नीचे ही सोने वाला हूँ। ठीक है गाइस, कुर्सी पे मेरे को सही नहीं लगता है, बैठे बैठे परेशान हो जाता हूँ। और ये रहा हम लोग का भाई साहब एक पहुँचा। ठीक है, और हम यही मतलब सोच रहे थे कि ऊपर आएगा तो सही रहेगा। कुछ दिन हो रहा है इसका मतलब ड्यूटी करते हुए, और हम लोग देख रहे हैं इधर का व्यू कैसा है, इसको भी दिखा देते हैं। व्यू ऐसे आता है, ये नया है, इसको थोड़ा ज़्यादा कुछ पता नहीं है। ठीक है, वो बेल्ट सही से डालो बोलने से उल्टा बेल्ट डालता है, ये कैसे गुंडा बनेगा रे बाबा, मेरे को समझ में नहीं आता गाइस। तो और क्या बोलूँ गाइस, आप सबका प्यार और सपोर्ट की वजह से आज मेरा 100 सब्सक्राइबर कम्प्लीटली नहीं हुआ है गाइस। पता है क्यों? क्योंकि भाई मैं रोज़ाना वीडियो पोस्ट नहीं करता हूँ। रोज़ाना वीडियो पोस्ट करूँगा तो कंटेंट अच्छा रहेगा और व्यूज़ भी बढ़ेंगे। तो मैं ना ऐसे काम का टाइम में मैं वीडियो वगैरह कुछ भी चीज़ मैं पोस्ट नहीं करता गाइस, क्या कि काम पे फोकस करता हूँ अधिकतर। और गांव में रहता तो गाइस राइडिंग वगैरह करते रहता है। ठीक है, राइडिंग वगैरह करते रहता है उधर, और इधर नॉर्मली आया हूँ बेंगलोर सिटी गाइस। दिस इज़ माई क्या बोलेंगे औकात, बोलते नहीं हर चीज़ का एक लिमिट होता है, तो यही मेरा लिमिट है गाइस। ठीक है, बस यही चलाता हूँ मैं। मिडिल क्लास भी नहीं बोल सकते गाइस, हम लोग का जो है ना मिडिल से भी और छोटा फैमिली से हूँ। तो गाइस मेरा ड्रीम ये है कि मोटो ब्लॉगर बनूँ। ठीक है, तो मोटो ब्लॉगर बनने के लिए मेरे पास तो बाइक ले लिया भाई, अब मेरे को इधर से लेके जाना है 360 गोप्रो और मोटो ब्लॉगिंग का जितना भी सेटअप है सब लेके जाऊंगा गाइस। ठीक है, और ऐसे ही मतलब कुछ भी वीडियो पोस्ट करूंगा तो प्लीज़ यार सपोर्ट करते रहो। मैं तो ज़्यादा कुछ नहीं बोलने वाला हूँ, बस इतना ही बोलने वाला हूँ। और थैंक यू भाई, क्या कि मेरा आज तक 100 सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं हुए। मैं इससे पहले भी कुछ वीडियो पोस्ट किया था, वो वीडियो शायद आप लोग देखें कि नहीं देखें। अगर नहीं देखें तो प्लीज़ मेरे चैनल में जाके आप देख सकते हैं गाइस। तो आप सबको क्या बोलूँ, मैं दिल से धन्यवाद बोलता हूँ भाई कि सपोर्ट कर दो। ज़्यादा तो कुछ बोलने वाला नहीं हूँ भाई। अगर क्रेन सीखना है तो गाइज मेरा पास आ सकते हैं, मतलब हेल्पर ही कर सकते हैं मेरा यहाँ, मैं क्रेन भी सिखा दूंगा आप सबको। ठीक है, और राइडिंग तो आपको पता ही है कैसे होता है भाई। जिंदगी में ना सब कुछ करना, लेकिन एक चीज़ है भाई कि किसी का चक्कर में करियर बर्बाद मत करना भाई। मैं इतना बोलूँगा भाई, मैं बर्बाद कर चुका हूँ, मैं झेल चुका हूँ। और आप ये सोच रहे होंगे कि खुद झेलाया है और हम लोग को भी बोल रहा है वैसे। तो मैं गाइस सबको को सलाह यही दूंगा कि नहीं करेगा तो बेटर रहेगा। लेकिन आजकल के ज़माने के क्या है कि लोंडो जो होते हैं ना, लोंडे
वो काफ़ी तेज होते हैं, मतलब भोसड़ी के जब तुम सका तो हम लोग नहीं सकेंगे ऐसे बोलते हैं गाइस। उन लोग का खून में जो है ना काफ़ी गर्म रहता है। ये भी एक है गिरो के पे उधर। हाँ ठीक है, ये शर्मा रहा है लेडीज़ का तरह। और क्या ही बोलूँ भाई, आजकल का लोंडे को मतलब सल्यूट है भाई, दिल से सल्यूट है, दिल से सल्यूट है भाई सबको को। ठीक है हाँ, तो नीचे में सुपरवाइजर है, उधर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा पता नहीं, वाइट दिख रहा है हल्का हल्का। ठीक है, ये कोना में देख सकते हैं, ये वाला कोना में, कौन सा भाई, ये वाला कोना में, ये वाला कोना में देख सकते हैं। ठीक है, और ठीक है गाइस, तो अभी नाइट का टाइम है, हम लोग सो जाते हैं। कल सुबह आप लोग को बताने वाले हैं कि रिजल्ट क्या था नाइट का, मतलब सोने वाले हैं भाई इधर नीचे। ठीक है, मतलब नींद अच्छा से हुआ कि नहीं ये वाला बताएंगे। रिजल्ट मतलब अब देखो भाई, किसी को लेके तो नहीं आए कि भाई यहीं पे काम खत्म, समझ रहे हो गाइस। तो ठीक है, तब तक के लिए मेरे चैनल को, मतलब नेक्स्ट वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें या कमेंट करें कि भाई इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए, तो मैं अलग ही लेवल का बनाऊंगा भाई, हट के बनाऊंगा। ठीक है, तो ठीक है गाइस, बाय बाय। यार मेरे को छोड़ने का मन नहीं कर रहा आप सबको, लेकिन क्या बोलूँगा। चलो, ज़्यादा तो कुछ बोलने वाला नहीं हूँ। लव यू ऑल सब्सक्राइबर, मैं बाय बाय।